जी अस्सलाम।
हमने कराची जाती हुई आदिल शाह का तो सुना था, मगर ये हमारे ड्राइवर साहब भी आदिल है, आदिल साहब। और ये हट देखें, कच्ची कच्ची दीवारें हैं, मड से बनाई गई हैं, मगर सोलर प्लेटें लगी हुई हैं और लाइट का इंतज़ाम होता है। और वह ड्राइवर बता रहा था कि ये जो लोग पीटीडीसी नहीं ले पाते ना, तो फिर यहाँ 20-20 हज़ार रुपया किराया ये लोकल जो है ना वसूल करते हैं। चेक करें। बैटरी भी लगाई हुई है और ये इस तरह दूसरी हर्ट्स भी बनी हुई हैं। ये जी एक व्यू पॉइंट कह लें बना हुआ है। वाह, ओए होए होए, क्या अजीब नज़ारा है। वाह, बहुत प्यारा जी। और नीचे आप देख सकते हैं जहाँ से हम लोग पारस से आए हैं। ओह वाह, वैसे मुझे डर लग रहा है आगे नहीं जाना क्योंकि शेड है। जी, शारान से हम लोग वापस आ गए और होटल में देखें धूप निकली हुई है और सन बात कर रहे हैं। ये हमारा कमरा जी, वॉशरूम अच्छा है होटल और कमरा भी काफ़ी अच्छा है, स्पेशियस है। हम लोग 6 हैं तो इसलिए मैट्रेस के लिए इसकी बैल्कनी दुबई में ये होटल बाहर के यहाँ से नहीं है। ये इनका डाइनिंग हॉल जी, माशाल्लाह अच्छा स्पेशियस बूफे सिस्टम है। वही है ये रिसेप्शन। होटल का नाम क्या है जी सर? होटल डीएल होटल। डीएल। ये डीएल से क्या मुराद ली? ये एल्प जो है ना दुनिया की सबसे बड़ी माउंटेन रेंजेस हैं। ओहो, तकरीबन 8 से 9 मुल्क के जो है ना बॉर्डर इसमें आ रहे हैं। सही। तो एल्प उससे रेफरेंस लेके डीएल डी जो है पहले वो हेल्पिंग वर्ड है और एल्प जो आगे वो माउंटेन से रेफरेंस ली हुई। बहुत प्यारा नाम रखा है आपने, डीएल, जबरदस्त। द साइन बोर्ड ऑफ खेवाई, वो हमारा सामने डीएल होटल एंड रेस्टोरेंट खेवाई। ये जी खेवाई आबशार। क्योंकि रमज़ान है और रमज़ान में आपको पता है लोग घरों में महफूज रहते हैं और बाहर नहीं निकलते, इसलिए कोई बंदा कोई सुंदा नो वन ओवर हियर, नो बढ़िया।
ये यहाँ का छोटा सा बाज़ार और शॉप्स। और इधर रेस्टोरेंट। जब रश होता है तो बहुत गाड़ियाँ यहाँ खड़ी हुई होती हैं और यहाँ से गुजरना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। ये जी सुहेल साहब ने फ्रूट और ड्राई फ्रूट माशाल्लाह ख़रीद लिए हैं। अफ्तारी इंशाल्लाह इसी से होगी। ये भाई के वाई सब्ज़ी फ्रूट वाले की